हेलो प्रणाम सर। सर गोड्डा डिस्ट्रिक्ट से बोल रहे हैं सर। सर हाँ बोलिए। बोल रहे हैं रिपोर्टिंग स्टार्ट हो गया है सर टेक्नीशियन का। हाँ हाँ हो गया। तो मशीनिस्ट रेट सर मशीनिस्ट रेट है हमारा। रिपोर्ट करने वाला लड़का आएगा ना? जी सर जी सर। कैंडिडेट सब। हाँ भाई पूछ रहा हूँ। हाँ आके जमा करो करो। तो कर सकते हैं सर। तब कहाँ है वहाँ से आके व्यवस्था कीजिए यहाँ। गोड्डा डिस्ट्रिक्ट है सर, मिर्जा चौकी है ना सर स्टेशन साहिबगंज वहीं। हाँ हाँ तो आके जमा कीजिए। जी सर। 10-20 लड़का जमा होगा तभी कुछ होगा जी। जी सर। पूरा इंक्वायरी होगा, उसका मेडिकल क्या है सब टेस्ट होगा, उसके बाद ज्वाइनिंग होगा। ठीक ना, जमा कीजिए और साथी लोग को भी जो है जानकारी में बोलिए जमा करेगा सब डॉक्यूमेंट। ठीक ना जी सर। तो वही एक बार किए थे सर कॉल, तो आप बोले 1 तारीख को करना, बता देंगे। हाँ हाँ ठीक है। अब खुल गया आज से 100% ऑफिस खुल गया है। सबको बता दीजिए, सब अपना अटेस्टेशन, इंडेमनिटी बॉन्ड है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट है और टेक्निकल क्वालिफिकेशन वाला ITI वाला सब SDO से क्या क्या है सब बताया गया है। जानकारी लीजिए और बॉन्ड को यहाँ सबमिट कीजिए। उसमें पैन, आधार, जी सर, पासबुक होना चाहिए, फोटो होना चाहिए, सब कंपलसरी है। ठीक ना जी सर। सर बॉन्ड तो ज्वाइनिंग में नहीं भेजा था सर। क्या चीज? ज्वाइनिंग में बॉन्ड नहीं भेजा था सर, सिर्फ अटेस्टेशन फॉर्म भेजा था, कैरेक्टर और हाफी डिपिट भेजा था। जो है यहाँ से कोई पेपर मिला है ना आपको? सर से मिला। हाँ तो उसके अनुसार काम कीजिए। आप बोर्ड का काम छोड़िए, आप यहाँ के अनुसार कीजिए, सब ज्वाइनिंग होगा। जी सर। ठीक है, थैंक्स सर।